नमस्ते दोस्तों, मैं प्रेमलता। आप सबका स्वागत है हमारी किचन विलेज में। आज हम बनाने जा रहे हैं रस कदम की मिठाई, मगर कुछ अलग तरीके से। ये लिया है हमने 100 ग्राम मावा, ये लिया है हमने 50 ग्राम पनीर, ये हमारा एक बड़ा चम्मच नारियल है जो मैंने घर पे ही कस करके ले रखा है, ये हमारा एक बड़ा चम्मच पिसी हुई शक्कर है, ये हमने बड़ी वाली इलायची के दाने निकाले हुए हैं, ये हमारी किशमिश है 6 से 7, ये हमने 2 बादाम कट करके रखे हुए हैं। चलिए हम अपनी अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। गैस पे हमने अपनी कढ़ाई रख दी है गरम होने के लिए। कढ़ाई हमारी गरम हो जाएगी। देखिए कढ़ाई हमारी गरम हो चुकी है। हम इसमें पहले थोड़ा सा घी डाल देंगे। घी इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि हमें अपना मावा 5 मिनट के लिए रोस्ट करना है ताकि वो कढ़ाई में लगे ना, इस वजह से मैं घी डाल रही हूँ। इस तरीके से पूरी कढ़ाई से चिकना कर लेंगे। इस तरीके से अब इसमें जो हमने मावा लिया था वो अपना मावा डाल देंगे और इसको हमें 5 मिनट के लिए ही रोस्ट करना है, ज़्यादा हमें रोस्ट नहीं करना है। ये सबको लो फ्लेम पर हमेशा अपने मावे को रोस्ट करेंगे इस तरीके से। इसे रोस्ट करने के लिए आप दूध भी डाल सकते हो, मैंने इसमें घी डाला है। आप इसे दूध से भी अच्छे तरीके से मेल्ट कर सकते हैं, दूध से भी अच्छा मेल्ट हो जाएगा। हम इसे चलाते हुए अपने मावे को मेल्ट कर लेंगे। देखिए आप देख सकते हो, बस इतना ही हमें अपना मावा मेल्ट करना है, ज़्यादा नहीं करना है। गैस को कर देंगे बंद और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए मावा हमने अपना प्लेट में निकाल लिया। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। मावा हमारा हो चुका है। अब हम अपना पनीर इस तरीके से क्रश करके, जिस कढ़ाई में हमने अपना मावा रोस्ट किया था उसी कढ़ाई में ही हम अपने पनीर को इस तरीके से क्रश करके डाल लेंगे इस तरीके से। देखिए हमने ये सारा क्रश कर लिया है पनीर। अब हम इसको भी 5 मिनट के लिए मेल्ट करेंगे। देखिए इसको भी हम बस थोड़ी देर के लिए ही रोस्ट करेंगे अपने पनीर को। इस तरीके से इसे चलाते हुए पनीर को हम अपने को चलाते हुए ही 5 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे। ये हमें भूनना नहीं है, बस हल्का सा ही इसे रोस्ट करना है। गैस को कर लेंगे हम अपनी को तेज। देखिए इस तरीके से चलाते हुए हम अपने पनीर को
रोस्ट कर लिया है। इसका जो भी पानी था वो सूख चुका है। अब गैस को कर लेंगे बंद। हमें ज़्यादा नहीं पनीर को भूनना है। गैस अब इसे भी हम ठंडा होने देंगे 5 मिनट। देखिए ये पनीर जो हमने भुना हुआ था, अब इसको इस तरीके से मसल लेंगे। पनीर को इतना ही भूनें कि उसका सारा पानी सूख जाए। ज़्यादा ना भूनें, ज़्यादा भूनने पर टाइट टाइट लगने लगेगा। देखिए इस तरीके से हमने पनीर का अपना ये कर लिया है। अब इसमें जो हमने बादाम काट के रखे थे वो डाल देंगे और किशमिश को हम तोड़ करके डालेंगे। देखिए इस तरीके से हम अपनी किशमिशों को तोड़ करके डाल देंगे। मैं तोड़ कर डाल रही हूँ, आप चाकू की सहायता से भी इनको कट करके डाल सकते हो। इस तरीके से ऐसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें जो हमने नारियल का बुरादा जो लिया है, ये मैंने घर पे जो गोला होता है उसको पूरे को छील लिया था, साफ़ कर लिया था और इस तरीके से ही हमने नारियल का बुरादा बना लिया था। आप भी इसी तरीके से घर पर ही नारियल का बुरादा बना सकते हैं। और इसमें हम ये हमारा नारियल का बुरादा 1 बड़ा चम्मच है। कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हो। ये हमने नारियल का बुरादा डाल दिया है इसमें। इसको भी इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हम इसमें जो हमारी पिसी हुई शक्कर थी जो हमने ली थी वो डालेंगे। इसमें मैंने 1.5 चम्मच शक्कर डाली है। इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से ऐसे इस तरीके से ये एक अलग सी मिठाई बनने वाली है और बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगने वाली मिठाई है। ये जो हमने दाने लिए थे बड़ी इलायची वाले वो डाल देंगे इसमें और इसको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। ऐसे आप इनको पीस करके भी डाल सकते हो पाउडर बना करके। मैंने इनको ऐसे डाल दिया है। इस तरीके से ये हमारा मिक्स हो गया। देखिए अब हम अपने मावे को, देखिए हमने ये सारा मिक्सचर बनाया है। अब जैसे ये थोड़ा सूखा सूखा सा आपको लगे तो इसमें हम थोड़ा सा घी इस तरीके से डाल करके इसको ऐसे हाथों से ही मिक्स इस तरीके से कर लेंगे। देखिए इसका और भी टेस्ट अच्छा बढ़ जाएगा। देखिए इस तरीके से ऐसे ये देखिए हो गया। इस तरीके से हो गया। ऐसे आप थोड़ा सा घी डाल करके इसे कर सकते हैं। ये हमारा मिक्सचर बन करके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। अब हम अपने ये बनाना शुरू करते हैं। इस तरीके से हम मावा लेंगे, कर लेंगे और जो हमने मिक्सचर बनाया है उसको हम इस तरीके से इसमें भर लेंगे। इस तरीके से आप इनको बड़ा करना चाहते हो उस हिसाब से मावा लें, छोटा करना चाहते हो उसी हिसाब से इसको ले सकते हो। मैं अभी यहाँ पर छोटे छोटे बना रही हूँ, आप ये देख सकते हो। इस तरीके से ऐसे हम इसको बंद कर देंगे और इसको इस तरीके से करते हुए ऐसे इनको गोल कर लेंगे। देखिए इस तरीके से
ऐसे इनको इस तरीके से देख सकते हो। देखिए इस तरीके से भर लेंगे ऐसे दबाते हुए। फिर हम अपने इसको इस तरीके से धीरे धीरे इस तरीके से करते हुए इनको बंद कर देंगे ऐसे। और ऐसे हाथों की सहायता से इस तरीके से इनको हम गोल कर लेंगे ऐसे। देखिए देखिए इस तरीके से बिल्कुल एकदम से बढ़िया शेप आ जाती है इस तरीके से। देखिए देखिए इस तरीके से हम ऐसे गार्निश कर देंगे। ये मैंने हमारे सारे ये पेड़े बन करके रस कदम है जो बन करके तैयार हो चुके हैं। ये इलायची मैंने लगाई हुई है, कुछ केसर के धागे लगा दिए हैं। आप देख सकते हो हमारी डिश कितनी अच्छी लग रही है, दिखने में भी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। ये कुछ हमने अलग तरीके से बनाई है, आप भी ऐसे ही बना करके देखें। आपको मेरी डिश अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक कर